सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे साथियों के लिए खुशखबरी है। आरपीएफ यानी रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स में 2250 पदों की भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। इसमें कांस्टेबल के लिए 2000 पद, सब इंस्पेक्टर यानी एसआई के लिए 250 पद। इसमें एज क्राइटेरिया की बात करें तो कांस्टेबल के लिए 18 से 25 साल तक और एसआई के लिए 20 से 25 साल तक रखी गई है। ओबीसी, एससी और एसटी को एज में छूट दी गई है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो कांस्टेबल के लिए 10th पास और एसआई के लिए ग्रेजुएशन लेवल रखी गई है। फिजिकल मेजरमेंट की बात करें तो इसमें मेल के लिए 165 सेंटीमीटर की हाइट, फीमेल के लिए 157 सेंटीमीटर की हाइट रखी गई है। वहीं पर एससी और एसटी को इसके अंदर छूट मिलेगी। एग्जाम प्रोसेस की बात करें तो ये 3 स्टेज में होगा। पहले रिटन एग्जाम होगा जो कंप्यूटर बेस्ड होगा, फिर इसके अंदर फिजिकल होगा और फिर मेडिकल होगा। इन पदों की भर्ती के लिए आवेदन जनवरी 2024 से शुरू हो जाएंगे।